the J-10C. कोबरा के नाम से पहचाने जाने वाली J-10C फॉर्मेशन की कयादत 15 स्क्वाड्रन के ऑफिसर कमांडिंग विंग कमांडर वजीउल्लाह कर रहे हैं, जबकि विंगमैन के फराइज स्क्वाड्रन लीडर उमर अहमद और स्क्वाड्रन लीडर अदनान अकरम सरंजाम दे रहे हैं। 15 स्क्वाड्रन को पाक फिजाइया में J-10C का पहला स्क्वाड्रन होने का एजाज हासिल है। इसके अलावा पाक फिजाइया के मौजूदा सरबरा एयर चीफ मार्शल जहीर अहमद बाबर सिद्धू ने बहैसियत फाइटर पायलट इस स्क्वाड्रन से अपनी सर्विस का आगाज किया और बाद अज़ां इसी स्क्वाड्रन की कमान भी कर चुके हैं। सलामी के चबूतरे की जानिब गामजन इन शाहीनों का नारा है, अजदर शोला फिशां। Now approaching the venue is our nation's pride, a formation of 3 JF-17 Thunder of number 16 Squadron, known as the Black Panthers. फख्रे पाकिस्तान JF-17 थंडर फॉर्मेशन की कयादत पैंथर्स के ऑफिसर कमांडिंग विंग कमांडर अरशद मुश्ताक कर रहे हैं, जिनके हमरा फ्लाइट लेफ्टिनेंट नौशेरवान बागड़ी और स्क्वाड्रन लीडर बिलाल अहमद महवे परवाज हैं। खैबर से मेहरान हो या गवादर से कश्मीर, JF-17 थंडर इस वक्त पाकिस्तान के दिफा में रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखते हैं। सलामी के चबूतरे की जानिब गामजन ब्लैक पैंथर्स का नारा है, दलेर और दुरुस्त। Ladies and gentlemen, next approaching the venue, enemy's worst nightmare, the Griffins. Now on the horizon, you will see a formation of long-range maritime patrol aircraft P-3C Orion from number 28 Strike Squadron of Pakistan Naval Aviation. पाक बहरिया के P-3C ओरायन तैयारे सलामी के चबूतरे की जानिब बढ़ रहे हैं। ये तैयारे दुश्मन की आबदोजों और समंदरी जहाजों के खिलाफ ऑपरेशन करके उनको ठिकाने लगाने की बदौलत फ्लाइंग डिस्ट्रॉयर्स के नाम से जाने जाते हैं। आज की ये फॉर्मेशन कैप्टन यजदान अली की कयादत में महवे परवाज है, जिनकी मावनत कमांडर अब्दुल्ला नवीद कर रहे हैं। दूसरे तैयारे में कमांडर वलीद अकबर अब्बासी और लेफ्टिनेंट कमांडर हमजा जावेद परवाज कर रहे हैं। टेक्निकल कोऑर्डिनेटर की जिम्मेदारी कमांडर इमरान जफर और लेफ्टिनेंट कमांडर हुमैर इफ्तिखार सितारा बसालत सरंजाम दे रहे हैं। लेफ्टिनेंट कमांडर हुमैर इफ्तिखार को पुलवामा स्टैंड ऑफ के दौरान भारतीय आबदोज की दरअंदाजी की कोशिश नाकाम बनाने पर सितारा बसालत के एजाज से नवाजा गया। सलामी के चबूतरे की जानिब गामजन इन जांबाजों का नारा है, फनसुरना अलल कौमिल काफिरीन। Last but not the least, approaching the venue are 2 maritime patrol ATRs that belong to number 29 Anti-Submarine Squadron of Pakistan Naval Aviation. पाकिस्तान की बहरी सरहदों के निगरान और एंटी सबमरीन वॉरफेयर में महारत रखने वाले ATR फॉर्मेशन में परवाज करते हुए सलामी के चबूतरे की जानिब बढ़ रहे हैं। इस फॉर्मेशन की कयादत 29 स्क्वाड्रन के कमांडिंग ऑफिसर कमांडर उस्मान बट